नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपना ख्याल रख रहे हैं और जो भी हेल्थ मिनिस्ट्री की तरफ से गाइडलाइंस आ रहे हैं वो फॉलो कर रहे हैं। तो मैं अभी जा रही हूँ ऑफिस से घर, और चलिए फिर घर जाके आपसे मिलते हैं दोबारा। गाइस, मैं आ गई हूँ घर में और रोज़ मैं ऑफिस से घर आके पीती हूँ काढ़ा टी। तो कैसे बनता है ये काढ़ा टी, चलिए आपको ले चलते हैं सीधा किचन में। हरा चाय बनाने के लिए जो जो सामग्री हमें चाहिए वो मैंने इस प्लेट में रख दिया है। तो सबसे पहले हमें चाहिए अदरक। तो अदरक को आप ऐसे कच्चा अदरक पीस के भी डाल सकते हो, और या फिर आप ये सूखे वाले भी डाल सकते हो। यहाँ पे मैंने सूखा बना के रखा है। ये बहुत ही आसान है, कुछ ही नहीं। आपको अदरक का छिलका निकाल के या फिर बिना निकाले भी आप कर सकते हो। बस इसको छोटे छोटे पीस में काट के धूप में सुखा लेना है। और फिर ये सूखा अदरक आप कभी भी चाय बनाओ बस उसमें डाल दो, तो इससे काम बहुत आसान बन जाता है। और जो हमें चाहिए वो है चीनी, चाय पत्ती और लौंग। लौंग आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। यहाँ मैं 2 कप चाय बनाऊँगी तो 2 लौंग यूज़ करूँगी। तो काढ़ा चाय बनाने के लिए मैं पहले जो यूज़ करूँगी वो है वाटर। तो यहाँ पे मैं 2 कप चाय बना रही हूँ, इसलिए मैं 2 कप वाटर यूज़ कर रही हूँ। हमेशा वाटर मेजर करके ही ले, ताकि कम ज़्यादा ना हो जाए। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी शुगर। आप चाहे तो हनी भी ऐड कर सकते हैं, और जो लोग शुगर पसंद नहीं करते वो बिना ऐड किए भी इसको बना सकते हैं। लेकिन मुझे थोड़ा मीठा पसंद है, इसलिए मैं शुगर ऐड कर रही हूँ। इसके बाद हम इसमें डालेंगे जिंजर, यानी कि अदरक। यहाँ पे जो मैंने पहले से सुखा के रखा था वो अदरक यूज़ कर रही हूँ। और फिर मैं इसमें डालूँगी क्लॉव्स, यानी कि लौंग। आप चाहे तो थोड़ा ज़्यादा भी क्लॉव्स यूज़ कर सकते हैं। और फिर मैं इसमें टाटा टी की लीफ यूज़ कर रही हूँ। आप अपने पसंद के कोई भी फ्लेवर का लीफ यूज़ कर सकते हैं। तो आप देखिए चाय कितने अच्छे से उबल रहा है। तो इसको अच्छे से उबालना है, और फिर थोड़ा स्पून के हेल्प से आप इसको मिक्स कर दीजिए। तो जब भी आप देखिए चाय अच्छे से उबलने लग गया है तो गैस को ऑफ करके प्लेट से बोल को ढक दीजिए, इससे खुशबू और उभर के आते हैं। गाइस, माय काढ़ा वाला टी इज़ ऑलमोस्ट रेडी। वाह, बहुत ही अच्छे फ्लेवर्स आ रहे। तो चलिए इसको सर्व करते हैं अभी। Tasting tunes and everything you ooze, the tempo of your beat. I like your taste in tunes and everything you ooze, the tempo of your beat. You bleed a melody. No one. तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।